हाय गाइस, मैं हूं आपका मेडिकल दोस्त। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। जैसे कि सामने आपको ये प्लास्टिक का बॉटल दिख रहा है जो कि एक कफ सिरप है। हम इसके नाम के बारे में बात करेंगे जो कि ये एक्सिल-डी सिरप है। आपको ये मार्केट में आसानी से हर मेडिकल स्टोर पे अवेलेबल मिल जाएगा। ये 100 ml का बॉटल है। ये बहुत बढ़िया एक अच्छे कंपनी का ये सिरप है। इसे आप एलर्जिक खांसी हो या सूखी खांसी हो या किसी वजह से इन्फेक्शन हो जाने की वजह से कोई खांसी हो, उसमें इसका आप यूज़ कर सकते हैं। हम इसके फार्मूले पे नज़र डालेंगे। जैसा कि इसमें डेक्सामेथोर्फेन, हाइड्रोक्लोराइड, पेनिलरफेनिन, हाइड्रोक्लोराइड और क्लोरमीन मिल्टेड एंड मेंथोल सिरप है। ये कफ सिरप है। चलिए हम इसके कंपोजिशन के बारे में भी बात करेंगे। इसमें कौन कितना क्या चीज़ सॉल्ट मिला हुआ है। इसमें डेक्सामेथोर्फेन हाइड्रोक्लोराइड 10 mg मिला हुआ है और फेनिलरमीन हाइड्रोक्लोराइड 5.0 mg और क्लोरमीन मिल्टेड 2.0 mg और मेंथोल 1.5 mg। इसके ये कंपोजिशन इस सिरप के हैं। इसका हम यूज़ दिन भर में 2 से 3 बार यूज़ कर सकते हैं। इसके डोज हैं एडल्ट में 10 ml दिन भर में 3 बार, और जो 10 साल से नीचे के बच्चे हैं उन्हें 5 ml दिन भर में 3 बार हम दे सकते हैं। ये कफ सिरप काफ़ी अच्छा इसका टेस्ट है और हमें जो 4 दिन 5 दिन या 1 हफ्ते से जो खांसी आ रहा है उस खांसी में हम इस सिरप का यूज़ कर सकते हैं और 2 से 3 दिन में हमें अपनी खांसी जो हम बहुत ज़्यादा आ रही है वो हमें कम नज़र दिखेगी, कम होते हुए दिखेगी इस सिरप के यूज़ से। इस सिरप के कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हैं। कभी कभी हम इसको पी लेते हैं और गलती से ज़्यादा इसके क्वांटिटी चला जाता है हमारे बॉडी के अंदर, तो हमें सुस्ती मालूम देता है, चक्कर आता है या हमें लगता है कि हम नशे में हैं। ये इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। कुछ लोगों में हाथ वगैरह उनके कांपने लगते हैं या कुछ लोगों में सांसें उनकी तेज़ चलने लगती हैं। ये सब तो इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। और हाँ, कोई भी कफ सिरप आप यूज़ करके ड्राइविंग ना करें, क्योंकि इसके यूज़ करने से हमें काफ़ी नींद लगती है और जब हम ड्राइविंग करेंगे और हमें नींद लग जाएगी तो एक्सीडेंट होने का डर रहता है। इसलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट है, कोई भी एंटी कोल्ड टेबलेट या कफ सिरप यूज़ करें तो यूज़ करने के बाद तुरंत बाद आप गाड़ी वगैरह या कोई मशीनरी वगैरह ना चलाएं, नहीं तो आपको कोई प्रॉब्लम हो सकती है। ये 60 ml का बॉटल में आता है। इस पे एक 10 ml का कैप लगा हुआ है जो कि हमें डोज डिवाइड करने में बहुत ही करने में बहुत ही आसान प्रदान करता है। इसके कंपनी के बारे में बात करेंगे। ये किस कंपनी का बना हुआ है। इसका कंपनी वीडियो में क्लियर नज़र नहीं आ रहा है। अगर इस एक्सिल-डी सिरप के बारे में और भी जानकारी चाहते हैं
तो प्लीज़ हमें कमेंट करें, हम आपके कमेंट का ज़रूर रिप्लाई देंगे। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक शेयर भी करिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। फिर हम एक नए वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए खुदा हाफिज़, बाय बाय, नमस्कार।